दुरूद पाक पढ़िए। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सब पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि। कोई दुनिया अता में नहीं हमता तेरा वो जो हातिम ये नजारा तेरा और कह उठे देख के बख्शिश में ये रुतबा तेरा नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा नहीं सुनता कुछ बशर हो लेकिन आते तुझे खुद सा जाने और कुछ महज पयामी खुदा का जाने। फर्श वाले तेरी शौकत का उलू क्या जाने। खुसरवा अर्श पे उड़ता है फरेरा तेरा नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। दुरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या सब पढ़िए या रसूल अल्लाह। एक बहुत ही खूबसूरत कलाम मौके की मुनासबत से हुजूर की बारगाह में पेश करता हूँ। जिधर जिधर भी गए वो
करम ही करते गए। बुलंद आवाज में कहिए सुभान अल्लाह, बुलंद आवाज में कहिए सुभान अल्लाह। जिधर जिधर गए वो करम ही करते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम ही करते गए। किसी ने मांगा न मांगा वो झोली भरते गए। किसी ने मांगा न मांगा वो झोली भरते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम ही करते गए। मैं उनके दर की गुलामी पे क्यों ना नाज करूं। मैं उनके दर की गुलामी पे क्यों ना नाज करूं। सहारा उनका रहा दिन मेरे गुजरते गए। सहारा उनका रहा दिन मेरे गुजरते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम ही करते गए। और मोहम्मद अरबी के करम का क्या कहना। मोहम्मद अरबी के करम का क्या कहना। शबे मेराज भी उम्मत को याद करके गए। शबे मेराज भी उम्मत को याद करते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम करते गए। क्या खूबसूरत मिसरा है, मिसरा है, खूबसूरत मिसरा है। मैं उनकी नवाजी का एक करिश्मा हो। ये नजर सुभान अल्लाह, अल्लाह सुभान अल्लाह। मैं उनकी नवाजी का एक करिश्मा हो। मेरे नसीब तो बिगड़े मगर संभलते गए। मेरे नसीब तो बिगड़े मगर संभलते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम ही करते गए। और शायर ने क्या मिसरा लिखा है, लिखने से कबल जरा बुलंद आवाज में आवाज आनी चाहिए सुभान अल्लाह, हान अल्लाह, हान अल्लाह, हान। कारी साहब गमों की मौजों ने घेरा था जब दुनिया में। इस शेर में
शायर नुस्खा बता रहा है कि आपने उस गमों की मौजों से निकलना कैसे कहिए ना सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। गमों की मौजों ने घेरा था जब भी दुनिया में लिया जो नाम मोहम्मद तो हम उभरते गए, लिया जो नाम, क्योंकि ये नाम कोई काम बिगड़ने नहीं देता, बल्कि बिगड़े भी बना देता है ये नाम मोहम्मद। गमों की मौजों ने घेरा था जब भी दुनिया में लिया जो नाम मोहम्मद तो हम उभरते गए, लिया जो नाम मोहम्मद कि जब लिया नाम नबी मैंने दुआ से पहले मेरी आवाज वहां पहुंची सबा से पहले। गमों की मौजों ने घेरा था जब भी दुनिया में लिया जो नाम मोहम्मद तो हम उभरते गए। जिधर जिधर भी गए वो करम ही करते गए। और हुसैन हसन अली फातिमा सरवरदी सुभान अल्लाह सुभान हुसैन हसन अली फातिमा सरवरदी जो इनके कदमों में रहते सर उठा के गए, जो इनके कदमों में रहते सर उठा के पंचतन पाक का जिक्र कर रहा हूँ। पंचतन पाक का पता है ना आपको जरा कहिए सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। के नाम हुसैन जिसने भी दिल से पुकारा होगा नाम हुसैन जिसने भी दिल से पुकारा होगा तो ओज पर उसके मुकद्दर का सितारा हो। और वास्ता अली असगर अली अकबर अली असगर अली अकबर का देकर कोई मांगे तो जरा अरे इतना मिल जाएगा नस्लों का गुजारा होगा, इतना मिल जाएगा कि नस्लों का गुजारा होगा। और जो थे फना की जद में जो थे फना की जद में बका मांगने लगे। और जो लाइलाज थे वो दवा मांगने और खूने हुसैन पाक की तासीर देखिए ये लोग करबला से शिफा मांगने लगे। हुसैन हसन अली फातिमा
सरवरदी जो इनके कदमों में रहते हैं सर उठा के गए। किसी ने मांगा ना मांगा वो झोली भरते गए। अब शायर ने क्या खूब बैंड किया इसमें, कहता क्या है मिसराब की नजर कर रहा हूं मिसराब के हुजूर नवाजे तो बात बढ़ती है। जोर से कहिए सुभान अल्लाह, जोर से कहिए सुभान अल्लाह। हुजूर नवाजे तो बात बढ़ती है वगरना लाखों ज़माने से खाली हाथ गए वगरना लाखों ज़माने से खाली हाथ गए। जन्नत खुदा की फकत उस पे हलाल है निस्बत नबी की आल से जिसकी बहाल है। और क्या कोई हम सरी करेगा इस जहान में, क्योंकि दुनिया में बेमिसाल मोहम्मद की आल है। हुजूर नवाजे तो बात बढ़ती है वगरना लाखों ज़माने से खाली हाथ गए। करते हैं करम जिस पे भी सरकार मदीना, करते हैं करम जिस पे भी सरकार मदीना तो होता है नसीब उसको ही दीदार मदीना। और पढ़ता है दुरूद आपके जो ज़ात पे हर दम तो मिलता है उसे साए दीवार मदीना। और दाता की गली काफी है गरीबों के लिए। दाता की गली काफी है गरीबों के लिए। दाता के भी रोज़े अनवारे मदीना। मिलके कहना जिधर भी गए वो करम ही करते गए। जिधर भी गए वो करम। क्योंकि साले सवाब की महफिल है, चंद अशआर इस साले सवाब के हवाले से पेश करने हैं। पंजाबी का कलाम है, बाप की शान पेश करना। कहिए सुभान अल्लाह। वखरे जग तो रुतबे अज़मत वखरीए। फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए। दुनिया फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए। प्यू दी हल्ला शेरी शेर बना देती।
कंड ते थापी मार दलेर बना पंजाबी समझ रहे ना आप लोग समझ रहे तो सुभान अल्लाह कहिए जरा तो सुभान अल्लाह शायद देखिए कैसे बयान कर रहा है कि प्यू दी हल्ला शेरी शेर बना देंदी ओ कंड ते थापी मार दलेर बना देंदी वखरे जग तो लाड मोहब्बत वखरीए वखरे जग तो लाड मोहब्बत लाड वखरीए फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए तू दुनिया फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए पंजाबी के इशारे माशाल्लाह मुझे लगता है आप पंजाबी समझते हैं वैसे तो पठान भाई हैं लेकिन शायर ने क्या खूब लिखा कि लोका पाने बेशक काला प्यू दियां ने पर एक ही कमले जानन नाला क्यों दियां ने उते कहदे सुभान अल्लाह वो लोका पाने बेशक गाला प्यू दियां ने एक ही कमले जानन नाला क्यों दियां ने कसमें कूरियां विच भी लज्जत वखरीए कसमें कूरियां विच भी लज्जत वखरीए ओ दुनिया फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए जगते केड़ा होर नमूना होर उल्फत दा ओ कहंदे लोग सियाणे बुआ जन्नत दा जगते केड़ा होर नमूना उल्फत दा सियाणे बुआ जन्नत दा के रुतबे रब वधाए इज्जत वखरीए ओ दुनिया फिर ले प्यू दी शफकत वखरीए शफकत वखरीए सामने मोहतरम ये थे नूर मोहम्मद कादरी साहब जो कि बड़े ही आसान अंदाज से जिक्र रसूल और बाप की मोहब्बत में अशार पेश कर रहे थे दुआएं के ताला इनके इल्म व अमल में मजीद बरकत अता फरमाए आपके नारों के रोज में बिला तखीर मैं जनाब आलमा साहब को दावत दे रहा हूँ तेरी याद बड़ी तड़पाउंदी है लालैयां नैना ने जड़ियां कदी इस रस्ते भी लंघ माही तेरी दीद दी हसरत हिन बड़ी तेरा नूरी जिक्र जिदों होवे मेरे गम दा मुदावा बन जावे इंज हिजर दी रात नूं चमकावे जिवें रोशन होमन फुल जड़ियां और जिदों तेरा गुलाम कहामा में क्यों
खौफ किसे दा खावा में तेरे हुंदियां ऐ मदनी आका मैनू देंदे ने लोकी क्यों तड़ियां और तेरे वर्गा किस अख डिठाए तेरा सानी न जग विच होया तेरे वर्गा किस अख डिठाए तेरा सानी न जग विच होया तेनू अपने जिया समझन वाले बे इल्म ने कर देने तदियाड़ियां सामीन मोहतरम आपके नारों के गूंज में शेखुल कुरान व हदीस इल्म नवीन फाज़िल जिनी जनाब हजरत अल्लामा पीर मोहम्मद मकसूद कादरी चिश्ती रहमतुल्लाह मौला इन मतज़िल आली आपको दावत खिताब देता हूँ कि आप अपने मवाइद हासिल से हमारे दिनों को महजूब फरमाएं। नारे तकबीर इंजनी नारा तकबीर नारा रिसालत उलमाए अहले सुन्नत ताजदारे खत्म नबूवत ताजदारे खत्म नबूवत